हाय गाइस, नमस्कार। आज हम जो फाइटोटोमी कंपनी की एक शानदार प्रोडक्शन दोस्त कफ शरब को रिलेटेड बात करने वाला है। तो जितने भी मेरे दोस्त साथी यार भाई हैं, ज़रूर फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख पा रही होंगी, ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना भी ना भूलें। आज जिस प्रोडक्ट को रिलेटेड हम बात करने वाले खांसी को रिलेटेड है। आज दैनिक जिंदगी में परिवार के अंदर कहीं न कहीं सदस्य होते जिनको बार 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 खांसी आना चलता ही रहता है। क्या इस खांसी के ऊपर एक आयुर्वेदिक रामबाण है? क्या वो खांसी को हम बेहतर तरीके से स्टॉप कर पाएंगे? जी हाँ दोस्तों, वही तो आज हम एक शानदार प्रोडक्शन को रिलेटेड बात करना चाहता हूँ। तो मैं शंकर चाहता हूँ इस प्रोडक्शन को बेहतर से समझे। दोस्त, खांसी एक बैक्टीरिया है और ये खांसी कब आना स्टार्ट हो जाती है? दोस्तों, अगर मैं बात करूँ इस बैक्टीरिया इस खांसी की, तो जैसे कि मान के चलिए धुएं की वजह से, वायरस की वजह से, अस्थमा जैसी परेशानी की वजह से, साथ ही साथ एलर्जी, और मैं यहाँ पर एलर्जी की बात करूँगा जलन। कई बार क्या होता है दोस्त, घर के अंदर हम सब्जी बना रहे होते हैं और सब्जी बनाते समय जब कहीं ना उस सब्जी का एक स्वादिष्ट सुगंध जिससे हम घर के अंदर नाक के जरिए उसको स्पर्श कर लेते हैं, तो उस समय भी कई बार शरीर के अंदर से खांसी आना स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्त, एक खांसी कुछ समय की होती है, मगर कई दोस्त साथी यार होती है जिनकी खांसी बार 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 आती रहती है। तो उनके लिए दोस्त एक आयुर्वेदिक रामबाण है, फाइटोटोम का यूनिक पैकिंग कफ सिरप है दोस्त, जो कि जरूर आपको एक शानदार तरीके से राहत दे सकता है, खांसी जैसी परेशानी से आपको दूर कर सकता है। और दोस्त, बहुत ही यूनिक पैकिंग के साथ 200 ml की मात्रा में अवेलेबल ही प्रोडक्शन है। आप बेहतर तरीके से देख पा रहे होंगे दोस्त इस प्रोडक्शन को। बहुत ही शानदार प्रोडक्शन है, उच्च क्वालिटी का प्रोडक्शन है। मैं प्रोडक्ट के अंदर की अगर बात करूँ तो कुछ चीज़ें की मिश्रण मिलावटी जैसे कि तुलसी, और दोस्त खांसी का सबसे ज़्यादा रामबाण ही तुलसी है दोस्त। साथ ही साथ तुलसी की बात मैं बात करूँ तो इसमें अड़ूसा है, अड़ूसा के साथ में पिपाली भी है, और पिपाली के साथ ही साथ चोली केतारी है, और साथ ही साथ मुल्तानी मुल्तहती है, त्रिपोली है, बिछवा है, सोमोला है। पूरी तरह से दोस्त आयुर्वेदिकली प्रोडक्शन की मिलावट है। डर्मेटोलॉजिकल ह्यूमंस की बॉडी एज सेफ प्रोडक्शन है, हेल्थ के लिए एक नेचुरली प्रोडक्शन है, नो साइड इफेक्ट दोस्त। और ये मात्र दोस्त आपको मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के जरिए दोस्त प्रोडक्शन हमें प्राप्त हो रही है। एफिलेट सिस्टम के जरिए दोस्त 140 RS में दोस्त हम इस कफ सिरप को हासिल कर सकते हैं। आप इस कफ सिरप को लेते समय जब भी आप सुबह खाना खाते हैं, और दोस्त खाना खाने के बाद जरूर आप एक बार इसको हिला लेना। आप कहीं ना कहीं 17, 18, 19 साल की एज से अधिक से हैं, 17 साल से अधिक से भी है, तो आप पूरी तरह से दोस्त अपने घर के अंदर एक सूप होता है, एक चम्मच होती है, वो 2 चम्मच आप आराम से पी सकते हैं दोस्त। साथ साथ जो छोटे बच्चे होते हैं उनको दोस्त आप इसको आधा या एक ही चम्मच दें, और बेहतर रिजल्ट के लिए आप इसको एक दिन में 2 बार जरूर इस्तेमाल करें, सुबह और शाम, और आपके खांसी से आप मुक्ति प्रदान करें। बहुत ही यूनिकली प्रोडक्शन है, बेस्ट रिजल्ट के लिए शानदार प्रोडक्शन है, अपने दैनिक जिंदगी में आप यूज करें। बाकी आशा उम्मीद करता हूँ कि आप बेस्ट इसी तरह हर एक प्रोडक्ट की जानकारी लेते रहेंगे। बेस्ट आप लोग, धन्यवाद ऑल ऑफ यू, थैंक्स।